ক্রিমিনাল তার নেতৃত্বে এবং এসপি দ্যুতিমান ভট্টাচার্যের মদতে বাংলাদেশিদের দিয়ে এই হামলা হয়েছে তাকে একটা খুনের চেষ্টা করা হয়েছে এদের সাথে দেখা হবে কি বাংলাদেশিদের আক্রমণ করা হয়েছে হয়েছে বলে ভালো কারণ এই সব কথা বলেই তো মানুষকে উত্তৃত করছে ওখানে সব কুচবিহারি মানুষ মানে যদি ওখানে আমি গিয়ে দেখলাম প্রায় নাইনটি পার্সেন্ট হচ্ছে কুচবিহারি বাকি টেন পার্সেন্ট হয়তো আমাদের মতন ওপারের লোক থাকতে পারে কিন্তু এই নব্বই শতাংশ মানুষকে যারা বাংলাদেশি বলে দাগিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করে তার বিরুদ্ধেই তো আমাদের লড়াই সেই লড়াইটাই তো কোচবিহারের মানুষ লড়ছে যে আমাদেরকে চিহ্নিত করার চেষ্টা হচ্ছে যে আমরা আর নটোরিয়াস ক্রিমিনাল আমরা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করে যদি ক্রিমিনালের ছাপ নিতে হয় আমার কোনো আপত্তি নেই কিন্তু ও যখন যাচ্ছিল এসপি অফিসে তখন তো আমরা শুনলাম স্লোগান উঠছে যে অভিজিৎ দেব ভৌমিক উদয়ন গ্রোথ আমরা তুলব আমরা সেটা কোন ধরনের গণতন্ত্র সেটা কোন ধরনের শান্তির বাণী এই ধরনের কথা বলবেন আর কুচবিহারে আসলে কুচবিহারের মানুষ আপনাকে ধান্দব্য দিয়ে বরণ করবে ও আশা করে কোনো লাভ নেই और विशाल लामा पीसी पांच एक का कार्यक्रम था कोर्ट इजाजत दिया था आने का टाइम घोक्सा डागा में एक हादसा हुआ उसका बाद खागड़ाबाड़ी में पश्चिम बंगाल का मिनिस्टर उदयन गोह नोटोरियस क्रिमिनल उनका लीडरशिप में इन प्रेजेंस ऑफ पुलिस मेरा गाड़ी में हमला हुआ सीआईएसएफ का निश्चित प्रामाणिक जिग्गा बुलेट प्रूफ कार में मैं था उस गाड़ी को पूरा पूरा खत्म कर दिया और जान से मारने के लिए ये हमला हुआ मुझे खून करने के साजिश में सीधा उदयन गो का हाथ है और उनका मदद करने वाला खूनी का नाम है दुतिमान भट्टाचार्य एस पी कोचबिहार मैं और हमारी साथी बीजेपी एम एल लोग यहाँ बंगाल में डेमोक्रेसी खत्म हो गया है और जितना डेढ़ हजार से कम से कम वो खागड़ाबाड़ी में लाया था सब बांग्लादेशी मुसलमान और रोहिंग्या ए दोनों को लाकर हमला किया इसलिए बिहार में एस हुआ बंगाल में भी होने वाला है ये लोग का पास जानकारी है ये इसलिए मुझे हमला किया मैं नेता प्रतिपक्ष के नाते रोहिंगा और बांग्लादेशी मुसलमान घुसपेटिया को बंगाल से खास करके कोचबिहार बांग्लादेश से हटे हुए एरिया है यहाँ से हटाने का आवाज उठाया इसलिए मेरा ऊपर जान लेना हमला हुआ हमला सीधा किया है उदयन गोह इंटेलिजेंस ऑफ उदयन और इसको मदद किया है दूतीमान भट्टाचार्य ये दोनों खूनी है खूनी का साथ मेरा कोर्ट में मुलाकात होगा